गुड मॉर्निंग गाइस। डंपर में बस रखते, बस लाल रंगाची बस और एक डंपर। चिमनी ठेवली चिमनी और एक बड़े वाला डंपर आया, उसके अंदर सीएनजी ऑटो रिक्शा और एक ट्रैक्टर। चलो चलो उसको चला कर देखते। चलो छोटा वाला डंपर आणि बस। चलो रुका और कौन तो। चलो चलो चलो। चिमनी वाला डंपर। चलो चलो बड़े वाला ऑटो रिक्शा आणि ट्रॅक्टर वाला बड़े वाला डंपर। चलो उसको चला कर देखते। चलो चलो चला चला। गिर गया वो बड़े छोटा वाला डंपर।